वालेकुम। तो सबसे पहले आपको हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। झंडे की जगह मैंने इसको ही लटका दिया है, ठीक है। और ये कुछ स्पेशल बना रहा है हमारा इंडिपेंडेंस डे साउंडिंग करके। और आज हम कुछ नए साउंड भी लॉन्च करेंगे साथ में, तो चलो मज़े करते हैं इसके साथ, ठीक है। ओके, तो इसने मेरे पसीने निकाल लिए वीडियो बनाने में, तो चलो एक दो साउंड और। ये भी ज़बरदस्त साउंड था, एक और हो जाए तो लास्ट साउंड हो जाए इंडिपेंडेंस डे पे, फिर ख़त्म करते हैं। चल बेटा, चल भाई। ओ तेरी साउंड कर रहा है, साउंड कर रहा है वो यार दरख्त भी। तो भाई लोगों, इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन हो गया। मैं चाहता हूँ बहुत से लाइक इस वीडियो पे आए, क्योंकि इसने मुझे बहुत ज़्यादा थकाया दे के मेरे पसीने निकलना स्टार्ट हो, गीला हो गया हूँ, ठीक है। तो इस पर ज़्यादा लाइक्स आने चाहिए, ठीक है। तो चलो एंड करते हैं आज इंडिपेंडेंस डे को। मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।